आपको तो लगता है सिर्फ गाड़ी लेके निकलते हैं, अपने कांधों पे अपने परिवार की जिम्मेदारी लेके निकलते हैं। इतनी आसान नहीं होती किसी ड्राइवर की नौकरी, सड़कों पर मौत और जिंदगानी लेके निकलते हैं। मेरी सिर्फ एक ही ख्वाहिश है सर, जब मौत मेरे सामने आए तब मैं डरा हुआ ना लगूं। बस मेरा हाथ मेरी मूंछ को ताव दे रहा हो और मेरे चेहरे पर एक मुस्कुराहट हो।